अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बैक न्यू वीडियो में। तो आज फ्रेंड्स मैं आप लोगों को साउंड्स मैप बनाना सिखाऊंगा वाव का, जो आजकल बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है। दिन ब दिन न्यू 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 मैप बन रहे हैं, हम आपकी मदद कर रहे हैं। ठीक है, मैंने तो ये सारी चीज़ें तो आप लोगों को सिखा दी है, ठीक है ना, समझा है। हर मेरी वीडियो पिछली वीडियो में भी है, जिन जिन लोगों ने देखी है, ठीक है ना, सब कुछ ये सेटिंग वगैरह हर चीज़। ये बोट लगाना लाजमी है, क्योंकि चेक करेंगे तो ये बोट काम आएगा, ठीक है ना। इसीलिए बोट लाजमी होता है, बोट, क्योंकि चेक करने के लिए, आपका वाव ऊपर जाने के लिए, ठीक है ना मेरे भाई। अभी आप लोगों को नीचे वाले डब्बे में आना है, ठीक है। फिर आइडियो में आना है, यहाँ पे जो भी आप फेवरेट करोगे, ठीक है, प्लस के बटन पे फेवरेट करोगे, आपके पास होगा वही आपके पास नहीं। यहाँ पे बहुत सारे हैं, कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा, आप लोग टेंशन ना लें किसी भी बात का। MT भाई आपके पास साथ है, आपके साथ है और आपको हर चीज़ गाइड करेगा। इंशाल्लाह मैं आप लोगों को गाइड करूँगा, आपको क्रिएटर बनवाऊँगा, ठीक है ना। आप वाव में बनाएंगे इंशाल्लाह मैं आप लोगों के साथ हूँ। ये जो साउंड है आप लोग सब, मैं साउंड कुछ सेलेक्ट करूँगा, ठीक है। अब बैक जाऊँगा, सही है। मैं अब आपको आना है 3 डब्बे में, ठीक है, पिंक कलर, ये जो है ना प्रेशर प्रोग्राम्स, इसमें जाना है, ठीक है। इसमें जाना है, किसमें? प्रोग्राम्स में, ठीक है, प्रोग्राम इसमें जाओगे, इसमें जाना है, ठीक है। मैं फिर से सिंपल, क्योंकि मैं सिंपल समझाऊंगा, क्योंकि सब समझना है। मैंने बनाया हुआ था, मैं इसको काटूंगा, ठीक है ना, इसको काटूंगा, फिर से न्यू बनाऊंगा। पहले आना है इवेंट में, ठीक है। इवेंट में आके एनी क्रिएटर टूल्स डैमेज प्राइवेट अदर एनिमी, ठीक है, अदर, इसमें ये क्रिएटर, ठीक है, इसमें यही सिलेक्ट करना है और नहीं, इसको करके, ठीक है। अब आपको आना है एक्शन में, ठीक है, किसमें? एक्शन में आना है। अब यहाँ पे SFX में आके क्रिएटर आइडियो है ना, क्रिएटर आइडियो, इसको सिलेक्ट करना है, ठीक है, और कोई नहीं, क्रिएटर आइडियो, ठीक है। इसको सिलेक्ट करोगे, ठीक है, इसको अटैच करोगे, यहाँ पे अटैच कर, सही से अटैच करोगे। ऐसे अटैच करने के बाद आपको आना है ऐड प्राइवेट, आइडियो प्राइवेट, ठीक है। उसमें आपने लिखा है दूसरे नंबर पे आएगा फेवरेट, दूसरे नंबर पे फेवरेट आएगा, ठीक है। इसमें जो मैंने तो किया है ढूंढूं डाणा, ठीक है ना, आपको जो करना है, ठीक है, करें। और जो ये है ना क्रिएटर, इसको कॉपी करके इधर रखना है, ठीक है। ये ख्याल से, ये बहुत से लोगों का नहीं होता है, ठीक है ना, ये ज़रूरी है करना, ठीक है। अब ये सेव करना है, हेल्प के नीचे सेव है, ठीक है, ये सेव किया। अब चेक करेंगे, ठीक है, चेक करेंगे। ये बोट है, बोट लगाना लाजमी है, चेक करने के लिए बोट लगाना लाजमी है, क्योंकि डैमेज होगा, किल होगा तो पता चलेगा। इसको मैं, सॉरी, क्या हुआ है, वॉइस काम नहीं कर रहा। एक मिनट फ्रेंड्स, कोई मिस्टेक हुई है तो वो सेट करता हूँ मैं। नहीं, ग्लिच नहीं हुआ है, 1 मिनट, उधर कोई मिस्टेक हुई है। मैं आप लोगों को सारी चीज़ें सिखाने के लिए, ठीक है ना। ओ सॉरी, ऐड नंबर, इस पे 2 नंबर सेट करना है, ठीक है, दो नंबर, दूसरा नंबर वाला लिखना है, दूसरा नंबर, ठीक है, 2 लिखना है। फिर सेव करना है, हेल्प के नीचे सेव, ठीक है। वो हो रहा है पहले वाला, तो दूसरा करूँगा तो हो जाएगा, ठीक है ना। इसमें कोई टेंशन नहीं है, टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। सेव हो गया, अब देखना, अब आवाज़ आएगी, ठीक है। आवाज़ आई, सारा काम आसान है, आप लोग खामा का टेंशन नहीं रहे, खामा वो सारी चीज़ें कमेंट में वो सिखाऊंगा, समझाऊंगा। भाई का वाव का सब्सक्राइब करो, शेयर करो, ठीक है, कमेंट में बोलो। वादा है आप लोगों को मैं बताऊंगा कैसे फील करना है, कैसे नहीं करना है, सारी चीज़। अगर ऐसे ना हो तो मुझे ID दें, मैं करके दूंगा, ठीक है ना। आपको फॉर्म फिल करके दूंगा, टेंशन वगैरह कोई भी बात नहीं। रहूँगा इंशाल्लाह, आपके साथ जुड़ा रहूँगा।
बस आप प्यारा सा लाइक कर दे, प्यारा सा कमेंट कर दे, अपने भाई के सब्सक्राइब कर दो। बस यही है, हर वीडियो में मैं आप लोगों को यही बोलता हूँ कि मुझे सपोर्ट करो, मैं इंशाल्लाह आपके साथ हूँ, मैं ऐसे ही वीडियो बनाता रहूँगा। ठीक है मेरे भाई, दोस्तों के पास भी शेयर करो वीडियो, ठीक है ना, उनको भी दिखाओ जिनका वाव मैप का नहीं बन रहा है, फॉर्म फिल नहीं हो रहा है, कोड वगैरह इससे कुछ भी नहीं है, इन्वेट से कुछ भी नहीं है। मैं आपका भाई हूँ, मैं आपको बताऊँगा कैसे बनाना है। इंशाल्लाह अगली वीडियो में मैं आप लोगों को ये बनाना सिखाऊंगा। अगर जिसका नहीं बन रहा है, मेरा वादा है मैं आप लोगों को बना के दूंगा। आप आईडी देना, मैं बना के दूंगा आपको, वाव क्रिएट करके दूंगा। टेंशन वाली कोई बात ही नहीं है, मैं आपका साथ हूँ, आपका भाई आपके साथ है। बस आप लोग मेरे साथ जुड़े रहें, मुझे सपोर्ट करें, मैं आपका भाई हूँ। ठीक है ना मेरे भाई, अल्लाह हाफिज़। अगली वीडियो में इंशाल्लाह आप लोग जो कमेंट में बोलोगे, हमें बनाना आपको बताऊंगा कैसे बनाते हैं, मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। ठीक है मेरे भाई, आप बस प्यारा सा लाइक कर दे, प्यारा सा कमेंट कर दे, सब्सक्राइब कर दे, बस इतना काफ़ी है मेरे लिए, और कुछ भी नहीं। आपका प्यार चाहिए, आप भाइयों का प्यार चाहिए मुझे, एम्प्टी लव। ठीक है ना, एम्प्टी लव को आपका प्यार चाहिए, प्यार और कुछ नहीं, प्यार चाहिए।